نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین و ناظرین، الحمد للہ تعالی، اللہ جل مجدہ کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم اسلام کے دین رحمت و شفقت ہونے کے موضوع پر ایک سلسلہ وار گفتگو کر رہے ہیں. ہم نے پچھلی نشست میں بچوں پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص شفقت، رحمت اور محبت کے عملی مظاہر پر مشتمل کئی احادیث مبارکہ کا ذکر کیا. آج بھی اسی موضوع کو آگے بڑھا رہے ہیں اور مزید کچھ احادیث جن میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بچوں پر شفقت، رحمت اور محبت کا گوشہ نمایاں ہوتا ہے، اور چلڈرن رائٹس کا جو پہلو ہے، بچوں کے حقوق ماں باپ پر، سوسائٹی پر، بڑوں پر کیا ہیں، تو چلڈرن رائٹس کا ایسپیکٹ بھی اسلام کی تعلیمات کا اجاگر ہوتا ہے. اسی مضمون کو آگے جاری رکھ رہے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث جس سے آج کی گفتگو شروع کر رہا ہوں، اسے حضرت سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے، کتاب المساقات، اور صحیح مسلم میں بھی ہے، متفق علیہ حدیث. سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوتیا بشراب فشرب منہ، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک مشروب پیش کیا گیا، آپ نے اس میں سے نوش فرمایا کچھ. وعن یمینہ غلام وعن یسارہ الاشیاخ، حدیث میں آتا ہے کہ مجلس میں صحابہ کرام بیٹھے تھے، آپ کی دائیں جانب ایک بچہ بیٹھا تھا اور بائیں جانب بزرگ صحابہ بیٹھے تھے، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی بائیں جانب تھے، لیفٹ سائڈ میں. اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آداب بیان کیے، ان آداب میں یہ ہے کہ ایک تو کہ پہلے کوئی چیز بڑوں کو دی جائے، آداب سکھائے ہیں بچوں کے لیے بھی، مگر ایٹ دا سیم ٹائم آداب مجلس میں سے یہ ہے کہ جب کوئی چیز دینے لگے صاحب مجلس تو اس کی ابتدا دائیں جانب سے کریں، رائٹ سائڈ سے کریں. یہ آقا علیہ السلام نے سکھایا ہے. اب اتفاق یہ تھا کہ سیدنا ابوبکر صدیق اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت آپ ان جیسے اکابر صحابہ اشیاخ وہ بائیں جانب بیٹھے تھے آقا علیہ السلام کی لیفٹ سائڈ میں، اور دائیں جانب یعنی رائٹ سائڈ میں ایک بچہ بیٹھا تھا. فرماتے ہیں فقال للغلام، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس میں سے کچھ نوش فرما لیا تو چاہا کہ اب اہل مجلس کو عطا فرمائیں تبرک، تاکہ وہ بھی اس میں سے کچھ تھوڑا تھوڑا پی لیں. تو آداب مجلس کے مطابق سنت یہ ہے کہ دائیں طرف سے ہی شروع کرنا تھا، سو آپ نے بچے سے فرمایا اتأذن لی ان اعطی ہؤلاء، بائیں طرف جو اکابر صحابہ تھے ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، اس بچے سے پوچھا کہ بیٹے کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں یہ پانی جو دے رہا ہوں اس کی ابتدا ان بڑے بزرگوں سے کر لوں، وہ جو بائیں جانب بیٹھے تھے، کہ میں ان سے شروع کر لوں، رائٹ آپ کا ہے چونکہ آپ دائیں جانب بیٹھے ہیں، مگر کیا آپ اجازت دیتے ہیں کہ میں ان سے شروع کر لوں؟ فقال، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اندازہ فرمائیے،
कि कितना बड़ा सबक है, इस पर हम गुफ्तगू आगे चल के करते हैं, जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी इस सुन्नत मुबारक के ज़रिए अता किया। फ़क़ाल अल-ग़ुलाम, उस बच्चे ने जवाब दिया, ला वल्लाहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला उसिरु बिनसीबी मिनका अहदा। قال فطله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده। امام بخاری اور امام مسلم روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ حضرت سہل نے فرمایا کہ آقا علیہ السلام کے پوچھنے پر اس بچے نے جواب دیا، نہیں اللہ کی قسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو نصیب براہ راست آپ کے پینے کے بعد آپ کا تبرک، جس کو آپ کے لب مبارک چھو رہے ہیں اور آپ نے بچایا ہے، तो ये हिस्सा जो मेरा नसीब है ये मैं कभी कुर्बान नहीं कर सकता किसी के लिए, ये मैं ही पीऊँगा बस। قال فطله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده، तो आका अलैहि सलाम ने फिर उसके हाथ में देकर उसकी तरफ कर दिया कि ठीक है बेटे, आपका हक है, आप पिए। तो सीधना सिद्दीक अकबर, सीधना फारूक आज़म जैसे अकाबिर सहाबा कराम जो बाएँ जानेब बैठे थे, आका अलैहि सलाम ने बच्चे से इजाज़त ली, बच्चे ने नहीं दी। ये उसकी मोहब्बत थी, इश्क था कि आका अलैहिस्सलाम का और तबर्रुक बराह रास्त मैं हासिल करूँ। तो बच्चे ने अपना हक नहीं छोड़ा, तो आका अलैहिस्सलाम ने उसी को दे दिया। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, आप फरमाते हैं काला उतिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलबनिन वान यमीनही इब्न अब्बासिन। सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अब्बास अपना फरमा रहे हैं कि आका अलैहिस्सलाम की खिदमत में दूध पेश किया गया, आपने उसमें से कुछ नोश फरमाया और उसके बाद आपकी दाएं जानिब अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बैठे थे, वो बच्चे थे छोटी उम्र के बच्चे थे, और इतने बच्चे थे हालांकि आका अलैहिस्सलाम का जब विसाल हुआ है तो आपके विसाल मुबारक के वक्त भी, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के विसाल मुबारक के वक्त उनकी उम्र 10 बरस थी। अब साफ ज़ाहिर है कि ये 2-3 साल 4 साल पहले का वाक़या होगा, तो उस वक्त उनकी उम्र 6 साल होगी 7 साल होगी 8 साल होगी, इतने मासूम बच्चे थे, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम के विसाल के वक्त वो 10 साल के थे। तो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मासूम बच्चे दाएँ जानिब बैठे हैं, वान यसारही खालिद बिन वलीद, और आपकी बाएँ तरफ हज़रत खालिद बिन वलीद बैठे हैं, सिपा सालार आज़म वो बैठे। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابن عباس، تو آپ نے نوش فرمانے کے بعد اس دودھ میں سے حضرت عبداللہ ابن عباس سے فرمایا اتأذن لي ان اسقي يا خالدا، اے ابن عباس اے بیٹے، کہ آپ مجھے اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ میں اپنے پینے کے بعد خالد بن ولید کو دے دوں، بعد میں پھر آپ لے لیں۔ جب آقا علیہ السلام نے پوچھا تو قال ابن عباس ما احب ان اوسر بسور رسول الله صلى الله عليه وسلم على نفسي احدا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا بچا ہوا تبرک براہ راست جس برتن کو آپ کے لب مبارک لگے ہیں، وہ میں اتنی بڑی برکت کی چیز، وہ میں کسی کے لیے قربان نہیں کر سکتا، وہ میں ہی پیوں گا۔ تو آقا علیہ السلام نے پھر عبداللہ ابن عباس ہی کو دے دیا۔ فَأَخَذَ ابْنُ عَبَّاسٍ فَشَارِبَ وَشَارِبَ خَالِدٌ، تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ لے کے دودھ پیا، اس کے بعد پھر حضرت خالد بن ولید کو دیا۔ اب اس سے یہ جو دونوں حدیث میں نے بیان کی، آپ اس پر غور کریں، تو ایک تو یہ پتہ چلتا ہے کہ آقا علیہ السلام کی مجالس میں یہ معمول تھا کہ بچوں کو بالکل مجالس کے وسط میں، شروع میں، یعنی آقا علیہ السلام کے عین دائیں جانب، فرسٹ پرسن ٹو سٹ آن رائٹ سائڈ آف ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ باز عبداللہ ابن عباس۔ تو یہ مجالس ہیں، اس میں حلقے ہوتے، قطاریں ہوتیں، اگر بچہ پہلے آ گیا ہے اور آقا علیہ السلام سے محبت ہے اس کی، آپ کی مجلس میں بیٹھنے سے محبت ہے، آقا علیہ السلام کے قریب بیٹھنا چاہتا ہے، تو آقا علیہ السلام کی مجلس میں اس بات کی وسعت اور اجازت تھی۔ وہ معصوم چھوٹی عمر کا بچہ مسجد کا پیچھے نہیں ہٹا دیتے تھے کہ چلو بیٹے ذرا آگے ہو کے بیٹھ جائیں، یہاں بزرگوں کو بیٹھنے دے، نہیں، اگر وہ پہلے آ گیا اس کا حق ہے، وہ فرسٹ سیٹ پر بیٹھا ہے تو وہیں بیٹھتا۔ تو آقا علیہ السلام کی مجلس میں ابتدا میں پہلے فرد کے طور پہ بھی بچہ اگر بیٹھا ہوتا تو اسے اٹھایا نہیں جاتا تھا۔
फिर आकल इस्लाम का ये लुत्फ़ व करम, ये इनायत, ये इनकसारी, ये तवाज़ो, और फिर ये तालीम व तरबियत का अंदाज़। आप मालिक हैं, चाहते तो डायरेक्टली सीदना अबू बकर सिद्दीक़ को, सीदना उमर को, या दीगर अकाबिर सहाबा जो भी बैठे थे, हज़रत खालिद बिन वलीद को डायरेक्टली दे देते, मगर नहीं, आकल इस्लाम ने उस रूल को नहीं तोड़ा, आदाब का जो निज़ाम है, जो प्रायोरिटी है, उसको नहीं तोड़ा। खुद तालीम दे रखी है कि दाएं तरफ से शुरू किया जाए। अब बच्चे से अगला आकल इस्लाम का अमल देखिए कि बच्चे से पूछा है, इजाज़त मांगी, ये राइट दिया है बच्चों को आकल इस्लाम ने, चूँकि ये उनका हक है। अब हक है तो आकल अलैहिस्सलाम आका उम्मत के, सरकार उम्मत के, मालिक मुख्तार उम्मत के, अपने इस मनसब की बुनियाद पर उसका हक आज खुद नहीं सल्ब कर रहे, तल्फ नहीं कर रहे, इस्तेसना नहीं कर रहे कि बड़ों को दे दें, नहीं। आकल इस्लाम समझते हैं, फरमा रहे हैं, उम्मत को सिखा रहे हैं कि चूँकि उसका राइट है, उसी से पूछा जाए। अगर वो खुद वॉलंटेरिली विद फ्री विल एंड कॉन्सेंट हैप्पीली अगर विदड्रॉ कर ले तो फिर आप दूसरे को दे सकते हैं, और अगर वो कहे नहीं, जैसा कि उन्होंने कहा ला वल्लाह या रसूलल्लाह, मैं ये कुर्बानी नहीं दूंगा, अगर ना कर दे तो आकल इस्लाम ने हुक्म इम्प्लीमेंट नहीं किया। ये ख्वाहिश थी कि बड़ों बड़े को दूं, उसकी हौसला अफजाई, इज्जत अफजाई करूं, मगर नहीं। जब बच्चे ने इजाज़त नहीं दी, आकल इस्लाम रुक गए। और फिर बच्चों की आकल इस्लाम के इस अंदाज़े तरबियत के नतीजे में जो उनकी परवरिश थी, जो उनकी डेवलपमेंट थी शऊर की, और जहानत थी, इंटेलिजेंस और मामला फहमी और बारीकी और डेप्थ, उसका भी अंदाज़ा करें, वो कह देते कि दे दें या रसूलल्लाह, बेशक दे दें, मगर उन्होंने देखा कि इस वक्त प्याला किसी और का लब नहीं लगा, इसको दूध आया है, आकल इस्लाम ने नोश फरमाया, आपके मुबारक लब लगे हैं, और ये सिर्फ आकल इस्लाम ही का बचा हुआ तबर्रुक है। तो ये जो डायरेक्टनेस है इस बरकत में, उस बच्चे ने उसको महसूस किया, तो अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, ये तो मैं किसी और को नहीं दे सकता, यह हिस्सा मैं ही लूँगा। तो आकल इस्लाम की इस सुन्नत से फिर आगे ये भी होता है कि किस तरह हौसला अफजाई आका की मजलिस में बच्चों की जाती, इनक्रेजमेंट किस तरह की जाती, और मॉरल इनक्रेजमेंट किस तरह की जाती, और उनको अपनी राय के इजहार का मौका किस तरह दिया जाता, और अपने इजहार का के बाद उसका एहतराम किस तरह किया जाता। ये बच्चों की परवरिश तरबियत का रहमत और शफकत भरा और हिकमत भरा अंदाज था आका अलैहिस्सलाम का। इसके बाद ये वही अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला जिनकी अभी हमने बात की, अब उनसे मरवी एक और हदीस है जिसे इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुसनद में रिवायत किया है। अन इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादा यदहु अला कतफिया औ अला मनकबिया, आप फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने मेरे कंधों पर, शोल्डर्स पे हाथ रखा, और हाथ रख के फिर मुझे फरमाया ثم قال اللهم فقهه في الدين وعلمه التاويل, बारी ताला इसको अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को दीन में तफक्कुह अता फरमा, फिक फि दीन इसमें महारत तामा, गहराई और गिराई और तखस्सुस अता फरमा, इसको फकीह बना दीन इस्लाम का, और इसको कुरान की तफसीर का बहुत बड़ा आलिम बना, अल्लिमहु तावील, तफसीर कुरान का बहुत बड़ा आलिम बना, आयात कुरानी के हकीकी मानी और मारिफ पर इसे आगाही अता फरमा। ये दुआ की, कई मुकामात पर आका अलैहिस्सलाम ने ऐसी दुआ की है। फिर आका अलैहिस्सलाम से यही ता दुआ हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से मरवी एक और मौका पर भी है, उसे इमाम इब्ने माजा ने रिवायत किया है। आप फरमाते हैं अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने कहा दम्मनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैही व قال اللهم علمه الحكمة وتأويل الكتاب, ऐ बारी ताला इस अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को हिकमत अता कर, हिकमत का इल्म और हिकमत का ख़जाना दे, और इसे अपनी किताब कुरान मजीद की आयात की तफसीर व तावील का इल्म अता कर। तो बच्चों पे कंधे पर हाथ रखना ये अपनाइयत पैदा करना है, एक मुआनसत पैदा करना है,
انس اور محبت اور شفقت کا اظہار کرنا ہے, اور یہ شفقت کا اظہار کر کے پھر اس کے لیے دعا کرنا, اور دوسرا دمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الہی, کبھی اپنے سینہ مبارک کی طرف اس کو قریب کر کے لگا کر پھر دعا کرنا, اپنے سینہ اقدس سے چمٹا کر دعا کرنا. یہ آقا علیہ السلام کی شفقت کے مظاہر تھے, بچوں پر شفقت فرماتے, معصوم بچوں پر, اور پھر ان کو دعائیں دیتے. یہ دعائیں اس انداز سے دینا, یہ آپ کے امت پر اور بچوں پر لطف و احسان اور انعام کے مظاہر میں سے میں بھی ہے, اور امت کی تربیت میں سے بھی ہے کہ کس طرح بچوں سے شفقت کرنی اور ان کی تربیت کرنی. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمہ وقت جو دعا گوئی کا طریقہ سکھاتے ہیں وہی یہ ہے کہ اس دعا میں اعلیٰ دعا یہ ہے کہ بندے کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جب دعا کرے تو حکمت الوہی اس سے مانگے, قرآن مجید کا علم اور معرفت مانگے, دین میں تفقہ مانگے. وہ بچوں کو ایک تربیت بھی کی ہے کہ دعا کا اعلیٰ خزانہ کیا ہے, مانگنے کی چیز کیا ہے, کیا طلب کیا جائے. دین کا فہم مانگا جائے اللہ سے, دین کی معرفت مانگی جائے اللہ رب العزت سے, وہ تھا. اب اسی طرح ایک اور حدیث ہے, حضرت ثابت بن اجلان الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, اور وہ بیان کیا کرتے تھے کہ یہ کہا جاتا ہے, یعنی یہ ہمیں حکم پہنچا ہے, ہم تک تعلیم پہنچی ہے کہ ان اللہ لیرید العذاب باہل الارض فَإِذَا سَمِعَ تَعْلِيمَ الصِّبْيَانِ الْحِكْمَةَ صَرَفَ ذَلِكَ عَنْهُمْ قَالَ مَرْوَانٌ يَعْنِي بِالْحِكْمَةِ الْقُرْآنِ. ثابت بن اجلان الانصاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان ہم تک پہنچا ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض اہل زمین, لوگ جو ہیں زمین پر بسنے والے طبقات اور معاشرے, ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے, ان کے سیاہ کرتوتوں کی وجہ سے, ان کے بعض اور گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان پہ عذاب نازل کرنے کا ارادہ فرماتا ہے, انہیں عذاب دینے کا ارادہ فرماتا ہے. اتنے میں اللہ تعالیٰ اسی سوسائٹی میں, اسی معاشرے میں, اسی طبقے میں سنتا ہے, صبح کا وقت ہے یا عصر کا وقت ہے, صبح کا مسجد ہے, مسجد ہے یا اسکول ہے, کہ بچے حکمت کی تعلیم پا رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں, ان کی آواز بلند ہوتی ہے, بچوں کی پڑھنے کی آواز بلند ہوتی ہے. تو بچوں کو حکمت, اور حکمت سے مراد قرآن مجید اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, کہ بچے قرآن پڑھ رہے ہیں, حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے ہیں, اور پڑھتے ہوئے قرآن اور حدیث کو پڑھتے ان کی آواز بلند ہوتی ہے. تو بچوں کو پڑھتے ہوئے دیکھ کر اور قرآن اور حدیث کو پڑھتے ان کی آواز کو سن کر اللہ رب العزت اس بستی کے لوگوں پر عذاب بھیجنے کا ارادہ ترک فرما دیتا ہے اور عذاب ان سے پلٹا دیا جاتا ہے. اس میں اشارہ اس امر کی طرف کیا گیا ہے کہ بچوں کو تعلیم و تربیت دینے کی فضیلت کیا ہے, کیا امپورٹنس ہے ان کی ایجوکیشن کی. سو کتنا بجٹ خرچ کیا جانا چاہیے بچوں کی تعلیم پر, بچوں کا جو تعلیم کی شرح ہے وہ کتنی اونچی کی جانی چاہیے, لٹریسی ریٹ کتنا اونچا کیا جانا چاہیے. یہ صرف سوسائٹی کا اور امت کا دنیاوی اعتبار سے ہی بھلا ہی نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس سوسائٹی میں بچوں کو کتاب و سنت اور حدیث کی اور حکمت کی, دانائی کی اور ہر اس علم کی جو خیر پر مبنی ہے, شر نہیں ہے, اور جس کا بھلا اور فائدہ سوسائٹی کو پہنچتا ہے, جو اس کو تعلیم دیں گے اور جو سوسائٹی کے لوگ بچوں کی تعلیم پہ زیادہ خرچ کریں گے, زیادہ اہتمام کریں گے, اس اہتمام کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ان پر کئی قسموں کے عذاب بھی ٹال دیتا ہے اور بلائیں ٹال دیتا ہے, کئی مصیبتیں ٹال دیتا ہے جن کا پتہ نہیں چلتا. اسی طرح آقا علیہ السلام نے ایک اور ارشاد فرمایا اور اس کے اندر بڑی ایک نفیس حکمتیں اور تعلیم ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, اور یہ حدیث صحیح مسلم میں آئی ہے, کتاب الفضائل میں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یقول نساء قریش خیر و نساء رکبن الابل احناہ علی طفل فی صغرہ. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ قریش قبیلہ, یعنی قبیلہ قریش کی عورتیں, فرمایا عورتوں میں سب سے اچھی ہوتی ہیں, قریشی عورتیں آقا علیہ السلام نے فرمایا اچھی ہوتی ہیں سب عورتوں سے. کیوں؟
फरमाया दो खूबियाँ हैं उनमें, एक तो ऊँटों की सवारी करती हैं, सवारी जानती हैं, ऊँटों की सवारी जानती हैं, और दूसरा बचपन में बच्चों पे बड़ी शफ़क़त और मोहब्बत करती हैं और शफ़क़त और मोहब्बत के साथ उनको पालती और परवरिश करती हैं। तो एक बात आका अलैहिस्सलाम ने कुरैशी औरतों की सबसे बेहतर औरतें होने की अलामत के तौर पे फरमाया कि वो बच्चों की परवरिश में उनकी मोहब्बत और उनकी शफ़क़त दीदनी होती, बड़ी मोहब्बत करती हैं, बड़ी शफ़क़त करती हैं, बड़ा प्यार करती हैं, बड़ी कुर्बानी देती हैं, इशार करती हैं अपने बच्चों की परवरिश में। इस वजह से आका अलैहिस्सलाम ने उन्हें सब औरतों में बेहतर औरत करार दिया, औरतें करार दिया। ये खूबी है कुरैश की औरतों में। और दूसरी चीज़ जो बड़ी दिलचस्प है आज की सोसाइटी के लिए, वो फरमाया कि रकिबनल इबला, ऊँटों की सवारी बहुत खूब करती हैं। दूसरा सबब है उनकी सबसे अच्छी औरतें होने की, गोया ऊँटों की जब सवारी कर लेती हैं तो इसका मतलब है खुद कफील भी हैं, नीरी मोहताज नहीं है, सारा बोझ अपने शोहरों पर और मर्दों पे नहीं डालती, जब सवारी कर लेती हैं। उस ज़माने में कार नहीं थी, उस ज़माने में कारें नहीं थी, साफ ज़ाहिर सवारी या ऊँट थे या घोड़े थे। तो आका अलैहिस्सलाम की गरज, अब महज ऊँटों की सवारी करने से मुराद फ़कत ऊँट ही नहीं है, इशारे से अमर की तरफ था कि सवारी का ड्राइविंग आती है उन्हें, सवारी कर लेती हैं ऊँटों पर, इशारा यह है कि ड्राइविंग कर लेती हैं, और ड्राइविंग कर लेती है तो 100 काम काज ख़वातीन अपने शोर पे बोझ डाले बग़ैर, बच्चों के लिए पिक एंड ड्रॉप है, स्कूल लेके जाना है, स्कूल लेके आना है, घर की ज़रूरियात लेनी है, कोई बीमार हो गया हॉस्पिटल लेके जाना है, आज की ज़िंदगी की ये ज़रूरियात हैं। तो जो आका अलैहिस्सलाम ने इशारा किया कि रकिब नल एबेला, ऊँटों की सवारी करना आती है, ये भी सबब है कि वह बहुत खूब औरतें हैं बाकी औरतों के मुकाबले में, कबाइल के मुकाबले में। तो इससे पता चला कि इस्लाम ने ड्राइविंग की न सिर्फ औरतों को इजाज़त दी है बल्कि ये रिकमेंड किया है आका अलैहिस्सलाम ने, इसको पसंद किया है और इसको अच्छी खूबियों में शुमार किया है। आज हम इस मामले में मुतरद्दद रहते हैं, और कितने लोग हैं जिनकी सोचों में ये चीज़ें खारिज अज इस्लाम है माज़ल्ला, और इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं कि औरत ड्राइव नहीं कर सकती, ड्राइविंग नहीं कर सकती, इस्लाम के ख़िलाफ़। किस उसूल और ज़ाब्ते के तहत हमने ये कवानीन और ये अहकाम और ये तसव्वुरात गढ़ रखे? आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत, आका अलैहिस्सलाम की तालीम, आका अलैहिस्सलाम के इरशादात इससे यकसर मुख्तलिफ हैं। और ये जो हदीस मैंने सवारी की ड्राइविंग की ये मैंने दोबारा दोहरा रहा हूँ, ये सही मुस्लिम की हदीस है, सही है, किताबुल फ़ज़ाइल के अंदर आती है कुरैश के फ़ज़ाइल के बाद। फिर एक और हदीस है, हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी, और ये हदीस जो अब कोट कर रहा हूँ ये भी सही मुस्लिम में है। हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, क़ाल दाख़लन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैना व मा हुवा इल्ला अना व उम्मी व उम्मु हरामिन खालती फ़क़ाल क़ूमु फ़लिअुसल्लिय बिकुम फ़ी ग़ैर वक़्त सलातिन फ़सल्ला बिना फ़क़ाल रजुलुन लिसाबितिन अय्न जअल अनसन मिन्हु क़ाल जअलहु अला यमीनिही ثم دعا لنا اهل البيت بكل خير من خير الدنيا والاخره فقالت امي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خويدمك ادع الله له قال فدعا لي بكل خير وكان في اخر ما دعا لي به ان قال اللهم اكثر ماله وولده وبارك له فيه او كما قال صحيح مسلم میں آکر اسلام نے فرمایا حدیث نمبر 1055 हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत से कि हमारे घर आका अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए और सिवाय मेरे और मेरी वालदा के और मैं बच्चा था, अनस बिन मालिक बच्चे थे, मैं था, मेरी वालदा थी, उम्मे हराम मेरी खाला ये थी, बस तीन आदमी थे। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया घर वालों को, आओ उठो मैं तुम्हें नमाज़ पढ़ाता हूँ। ये फ़र्ज़ नमाज न थी तो नफली नमाज पढ़ाई, आका अलैहिस्सलाम ने इमामत कराई। हम तीन अफराद पीछे खड़े हुए, यानी एक बच्चा अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दो ख़वातीन उनकी वालदा और उनकी खाला। तो एक शख्स ने हज़रत साबित से पूछा, रावी रिवायत हदीस में, कि हज़रत अनस इब्ने मालिक को कहाँ खड़ा किया था? तो उन्होंने फरमाया कि आका अलैहिस्सलाम ने अपनी दाएं जानिब खड़ा किया, पहलू में करीब पीछे करके। फिर उसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने तमाम अहले खाना के लिए दुआ की, हर किस्म की दुनिया और आखिरत की खैर की दुआ की। जब दुआ फरमा चुके तो मेरी वालदा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, चूँकि आप सुन चुके पहले भी ये बात कि अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आका अलैहिस्सलाम के खुद्दाम में से थे,
بچے تھے مگر آپ کے خادم تھے اور 10 برس آ کر اسلام کی خدمت میں مسلسل رہے. سو اس خادم ہونے کے ناطے سے انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خبیدمو کا, یہ آپ کا خادم ہے. اب لفظ خادم کی بجائے خبیدم کہا, تو خبیدم یہ ہماری پنجابی میں, سرائکی میں, فارسی میں, عربی میں, ہندی میں, دنیا کی ہر زبان میں, اور حتیٰ کہ ہماری زبانوں میں بھی ایک تصور ہے کہ کسی لفظ کو تصغیر اور چھوٹا کر کے, لفظاً معنن چھوٹا کر کے لیا جاتا ہے, اس میں عاجزی اور انکساری بھی ہوتی ہے, اور جس کے لیے اس کی نسبت کی جائے اس کا ادب اور تعظیم و تکریم کا اظہار بھی ہوتا ہے. تو پنجابی میں کہتے ہیں نا, جیسے بچہ اور چھوٹا تو کہتے ہیں یہ نکڑا, بچڑا, بچے کو بچڑا, یعنی اس کو اور چھوٹا تصغیر کر دیتے ہیں. تو عرض کیا, یا رسول اللہ, یہ آپ کا خادم یعنی آپ کا نوکر ہے, اور ماڑا, نوکر یعنی ماڑا سا نوکر ہے, ایک چھوٹا سا ماڑا سا حقیر سا نوکر ہے, یا رسول اللہ آپ کا حقیر سا خادم ہے, یعنی خادم کہلانے کا بھی حقدار نہیں ہے, حقیر سا خادم ہے آقا آپ کا, ادب اور احترام کا یہ عالم آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں. تو عرض کیا, فدعالی بکل, یا رسول اللہ اس کے لیے دعا فرما دیجئے خاص انس ابن مالک کے لیے. تو فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے میرے حق میں خاص دعا کی, خیر کی دعا کی, اور آپ کی دعا کے آخری کلمات یہ تھے جو میں نے سنے. آپ نے فرمایا, عرض کی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں, اللہم اکثر مالہ و ولدہ و بارک لہ فی, باری تعالیٰ اس کے مال میں اضافہ فرما, اس کی اولاد میں, نسل میں اضافہ فرما, اور پھر اس کے مال اور اولاد میں برکت فرما, بڑھا دے, یہ دعا کی. اب یہی حدیث حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام مسلم نے دوبارہ فضائل الصحابہ کے باب میں, اس کتاب میں بھی روایت کیا ہے, حضرت انس ابن مالک کے باب میں, ان کے فضائل کے باب میں فرماتے ہیں, جاءت بی امی ام انس الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ دوسرا موقع ہے, وہ آقا علیہ السلام ان کے گھر تشریف لے گئے چونکہ خادم تھا. اب شفقت کا عالم دیکھیے, چونکہ خادم بچہ ہے اس کے گھر جاتے حوصلہ افزائی کے لیے, عورتیں ہیں اس کی والدہ اور خالہ اور بچہ, اور ان پہ مزید شفقت فرمانے کے لیے اور مزید برکت کی خیرات عطا کرنے کے لیے اور مزید کرم نوازی اور اظہار رحمت و محبت کے لیے آقا علیہ السلام فرما رہے, اٹھو میں تمہیں نفلی نماز پڑھاؤں, ان کے گھر میں جماعت کرائی برکت کی خاطر, بچے کو ساتھ کھڑا کیا اور پھر دعا کی. اس موقع پر فرماتے ہیں کہ میری والدہ مجھے لے کر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, اور حاضر ہو کے عرض کیا, یا رسول اللہ, ھذا انیس ابنی اتیتک بہ یخدمک فدع اللہ لہ. یا رسول اللہ, اب نام ہے انس, اب نام کو بھی تصغیر یعنی چھوٹا کر کے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ادباً تعظیماً تکریماً اور آقا علیہ السلام کے ساتھ اس تعلق کے ادب کی بنیاد پر انس نہیں کہہ رہے, انیس کہتی ہیں, انیس تصغیر کا سوا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ انیس یعنی ماڑا سا انس, مطلب یہ آقا ماڑا سا انس آپ کا خادم ہے, آپ کی خدمت کے لیے پیش کیا میں نے آپ کی بارگاہ میں, اس کے لیے دعا فرما دیں. تو آقا علیہ السلام نے پھر دعا کی, اللہم اکثر مالہ و ولدہ, باری تعالیٰ اس کے مال میں بھی برکت فرما کثرت کر, اور اس کی اولاد اور نسل میں بھی برکت اور کثرت فرما. اس پر کتاب و فضائل صحابہ میں امام مسلم تخریج کرتے ہیں یہ حدیث صحیح, انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, حدیث سنائی جب وہ بوڑھے تھے, بوڑھے ہو گئے تھے آخر عمر میں, فرمایا, وف واللہ ان مالی لکثیر و ان ولدی و ولد ولدی لتعادون علی نحو المئۃ الیوم. وہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم, آج میرا مال اتنا کثرت کے ساتھ ہے کہ تصور نہیں کر سکتے. اور آقا علیہ السلام کی اس دعا کے نتیجے میں, اور یہ روایت امام احمد بن حنبل نے مسند میں بھی تخریج کی, اس کے لفظ ہیں, انس ابن مالک فرماتے ہیں, واللہ ما اصبح فی الانصار رجل اکثر منی مالا, کہ خدا کی قسم پورے انصار کے تمام قبائل میں اس وقت کوئی ایک شخص ایسا نہیں جو مال و دولت میں مجھ سے زیادہ آگے, سب سے زیادہ اگر بڑھ کر مال کسی کے پاس ہے تو میرے پاس ہے, اور میں کیا تھا, ماڑا سا انس تھا, آقا علیہ السلام کا نوکر تھا, خدمت گزار تھا,
वो जो दुआ की थी अल्लाहुम्मा अक्सिर मा लहू व बारिक लहू फी, उसका नतीजा है कि आप अंसार की सारी शाखों में कोई शख्स मेरे जितना मालदार नहीं। और दूसरी बात फरमाई सही मुस्लिम में, फरमाया कि आका अलैहिस्सलाम ने साथ दुआ की व वलदहू व बारिक लहू फी, और इसकी औलाद में भी कसरत और बरकत फरमा। फरमाया आका अलैहिस्सलाम की जुबान अकदस से वो कलिमा दुआ मेरी औलाद और नस्ल की बरकत और कसरत का निकलने की देर थी। आज फरमाते हैं मैंने अपनी जिंदगी में मेरे बेटे और मेरे पोते पोतियां 100 से बढ़कर हैं। आज के दिन मैं गिनती करके बता रहा हूं, मेरे बेटे और पोते पोतियों की तादाद 100 हो गई। ये आका अलैहिस्सलाम की शफकतें थीं, ये बरकतें थीं, ये रहमतें थीं, ये अताएं थीं, ये नवाजिशें थीं। इसके बाद अगली हदीस है, उसके रावी यही हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। हदीस सही बुखारी में है और सही बुखारी के अलावा उसे मुसनद इमाम अहमद बिन हम्बल में भी रिवायत किया गया है, सही बुखारी के किताबुल जनाइज़ में और इमाम अहमद बिन हम्बल की मुसनद में अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं और वो बताते हैं और इमाम बुखारी तखरीज करते रिवायत करते हैं। फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम का एक ग़ुलाम था यहूदी, बच्चा था खिदमत गुजार और वो यहूदी था। عن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كان غلام یہودی یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم فمارد فاتاہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودہ فقعد عند رأسہ فقال له اسلم۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک خدمت گزار بچہ تھا یہودی، آقا کی خدمت کرتا تھا روز، اور امام احمد بن حنبل نے اس خدمت کی وضاحت کی۔ वजात क्या की, फरमाया कि वह आका अलैहिस्सलाम का जो ग़ुलाम था वो खादिम था यहूदी। काना यदअउ लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वदूअहू व युनाविलहू नअलैह, क्या खिदमत करता था, आका अलैहिस्सलाम के जोड़े उठाता था, जूते उठाता था, मुबारक जोड़े नालैन मुबारक। जब आका अलैहिस्सलाम उतारते मजलिस में बैठने के लिए तो वह बच्चा यहूदी बच्चा, उसकी मोहब्बत का यह आलम कि आका अलैहिस्सलाम के मुबारक जोड़े उठा के अपनी बगल में रख लेता, हाथों में थाम लेता, बैठा रहता। जब आका अलैहिस्सलाम मजलिस से उठ के जाने लगते तो फिर आका अलैहिस्सलाम के कदमैन शरीफियन के सामने जोड़े रख देता। और दूसरा काम काना यदा उलिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वदूअहू, आका अलैहिस्सलाम को जब वुजू की ज़रूरत होती तो वुजू के लिए पानी भरा बर्तन आका अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करता और वुजू करवाता, तो आका के जोड़े संभालता और आका को वुजू करवाता। तो इसको आम लफ्ज़ों में कहूँगा कि आका अलैहिस्सलाम के लोटे उठाता और आका के जोड़े संभालता, भाई ये उसकी खिदमत थी, हुज़ूर के वुज़ू के लोटे उठाना और हुज़ूर के जोड़े उठाना। वो बीमार हो गया, हदीस में आता है कि वो सही बुखारी में कि वो बीमार हो गया। आका अलैहिस्सलाम ने पूछा वो बच्चा नहीं आया क्या है, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह बीमार हो गया। फरमाया चलो उस यहूदी के घर उस बच्चे की इयादत कराते। ये था मेयार शफ़क़त मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रहमत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम को लेकर यहूदी के घर चले गए। आज हम जाते हैं, आप अंदाज़ा कीजिए, कोई यहूदी हो, क्रिश्चियन हो, ज्यू हो, काफिर हो, सिख हो, कोई हो, उसका कोई बच्चा बीमार हो, भले वो हमारी खिदमत करता हो या हमारे पास आता जाता हो या हमारे किसी इंस्टीट्यूशन में स्टूडेंट हो या हमारा पड़ोसी हो या ताल्लुक हो, हम किसी के यहाँ जाते तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आज जो तसव्वुर हमने इस्लाम का घर रखा है और जो बानी इस्लाम है, इस्लाम अता करने वाले, इस्लाम की नेमत से हमें बहरायाब करने वाले, उनका अमल, उनकी सुन्नत, उनकी सीरत और तालीम क्या है। आकल इस्लाम सहाबा कराम के अमरा उस यहूदी के घर यहूदी बच्चे की इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए, यहूदहू उसकी इयादत करने लगे, फ़क़ादा इंदरा से ही उसकी चारपाई पर उसके सरहाने बैठ गए। अब ये शफकत है, अमली मुजारा है, कितनी शफकत कितनी मोहब्बत, खड़े खड़े भी पूछ सकते हैं, किसी और नशिस्त पर भी बैठ सकते हैं, कुर्सी रख देते हैं आका अलैहिस्सलाम को, दूसरी चारपाई उस पर बैठ जाते, नहीं, बच्चा लेटा हुआ था उसके सरहाने बैठ गए उसकी चारपाई पर आका अलैहिस्सलाम, ये अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए, शफकत के इजहार के लिए कुर्बान जाएँ उस यहूदी बच्चे पर, ए यहूदी बच्चे तेरे नसीब कुर्बान जाएँ तेरे नसीब। फ़क़ाल लहू, जब उसके पास बैठ गए तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसको, और उसका वालिद जो है वो भी साथ ही खड़ा था, तो
हदीस पाक में फदाखल अलैय बाबू हो कायदुन इंदरा से साथ बैठा था, आकल इस्लाम बैठ गए उसके सर के पास, वकाल अलू असलिम, उस बच्चे से कहा बेटे इस्लाम कबूल कर ले, मेरा कलेमा पढ़ ले। फ़काल अलू, दूसरी रिवायत में फ़काल अलू नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फुलान कुल ला इलाहा इल्लल्लाह फनाज़रा इला अबी, आकर इस्लाम ने वहाँ बैठ कर उसे फरमाया बच्चे मेरा कलमा पढ़ लो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ो, इस्लाम कबूल कर। अब एक बात तवज्जो तलब है, वो बच्चा वो है जो हर रोज़ आकर इस्लाम की मजलिस में आके बैठता है, खिदमत करता है, आपके जोड़े मुबारक उठाता है, आपको वजू करवाता है, हम वक्त आपकी मजलिस में खिदमत के लिए आता, वहाँ फरमा दिया होता जब मजलिस में आके बैठता, वहाँ नहीं फरमाया उसे कि बच्चे कलमा पढ़ ले, नहीं, यूँ समझिए कि वालदैन ने एक एतमाद पर भेजा हुआ, क्यों नहीं फरमाया, रीज़न्स हैं। यह आपका तरीके तबलीग व दावत है, तरीके दावत व तबलीग है, मबनी बर हिकमत है, यह आपकी शफकत है, यह आपकी अमानत है, यह आपकी अजमत है, क्योंकि माँ बाप ने उस यहूदी बाप को पता है कि मेरा बेटा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाता है, उनकी खिदमत करता है, जोड़े उठाता है, इल्म है, वहाँ अपनी मजलिस में आए हुए को नहीं कलमा पढ़ाया, दावत नहीं दी, इसलिए कि कहीं उनका एतमाद ना टूट जाए। साफ ज़ाहिर है वो तो ये नहीं चाहते ना कि हमारा बच्चा हमारा मज़हब यहूदियत छोड़ के मुसलमान हो जाए, अगर वो इसे पसंद करते हैं तो खुद ही कलमा पढ़ लेते, तो मज़हब छोड़ने के लिए नहीं भेजा बच्चे को कि अपना मज़हब छोड़ दे मुसलमान हो जाए, खिदमत के लिए मोहब्बत के लिए भेजा। तो उनका ये जो एतमाद है कॉन्फिडेंस, उसको शेक नहीं किया, कॉन्फिडेंस को उसको ब्रेक नहीं किया, एतमाद नहीं तोड़ा, अपनी मजलिस में आए हुए चूंकि अमानत के तौर पे आता है, तो उसको वहाँ नहीं कहा कलमा पढ़ ले, हालांकि उसी के भले की बात है। जब बीमार हुआ उसके घर गए हैं, उसका बाप उसके पास है, जो कि बच्चा छोटा है, नौ उम्र है, नाबालिग है, बाप उसके पास है, तो उसके बाप के सामने उसके घर इजादत के लिए जाने के बाद उसके घर जाके दावत दी है बेटे कलमा पढ़ ले। बच्चे ने अपने बाप की तरफ देखा इस तरह, फनाजरा इला अभी, बाप की तरफ देखा कि मेरा बाप क्या कहता है, फसाका था अबू, उसका बाप खामोश रहा। फआदा अलैहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आकल सलाम ने उसे दोबारा फरमाया बच्चे मेरा कलमा पढ़ लो, मुसलमान हो जाओ। अब इसकी हिकमत एक तो है कि उसके घर जा के दावत देना, या आकल इस्लाम ने करीन हिकमत जाना और करीन अमानत समझा। अब इसमें इससे बड़ी हिकमत एक और है कि हर रोज़ आता था वहाँ कलमा पढ़ाने के लिए, आका ने उजरत तेज़ी नहीं की, यहाँ वो मरीज़ है इयादत के लिए आए, उसकी सेहत याबी का इंतज़ार नहीं किया कि चलो सेहत याब हो जाए उसके बाद कलमा पढ़ा लेंगे, नहीं, उसकी इयादत के लिए उसके घर गए हैं और घर बैठे दौरान इयादत उसको दावत इस्लाम दी है कलमा पढ़ाने की बात की। ये क्यों किया, इसका सबब आगे आ रहा है, निगाह नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दे के पीछे जो कुछ गैब में आगे होने वाला है वो मुलाजा फरमा रही थी। आगे बात आती, तो आकर इस्लाम ने दोबारा फरमाया कि बच्चे बेटे कलमा पढ़ ले मेरा, इस्लाम कबूल कर ले। उसने दोबारा फनाजरा इला अभी, अपने बाप की तरफ देखा, जब दो बार आकर इस्लाम फरमा चुके, उसने दो बार बाप की तरफ देखा झिझक के, फकाल अबू अते अबल कासिम, बच्चे मुझे क्या देखता है, अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील कर, कितने खुश नसीब हैं इस कायनात में जिनके घर जाकर उसकी चारपाई पे बैठ के हुजूर उसको दावत इस्लाम देते हैं, तुम्हारे घर आए चलकर इयादत करने और तुम्हारे नसीब का ये आलम के घर आकर तुम्हें दावत दे रहे हैं, अते अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर की इताअत कर ले, मुझे ना देख, मैं तो जिस मजहब पे हूं सो हूं, तू इनकार ना कर, इताअत कर ले, कलमा पढ़ ले। फअस्लमा, उस बच्चे ने कलमा पढ़ लिया, कलमा पढ़ लिया, उसने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व अन्नका रसूलुल्लाह, ये कहा मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और गवाही देता हूँ आप अल्लाह के रसूल हैं या रसूलुल्लाह, सामने ये कहा करते सहाबा, खुश नसीब थे कि जो हुजूर को मुखातिब होके कहते वह अन्नका रसूलुल्लाह, कलमा पढ़ लिया। अब हदीस में फ़खारा जन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतने में आकल इस्लाम बाहर निकले, और हदीस की एक और रिवायत में आता है कि बाद में उसकी मौत वाक़ हो गई, एक और रिवायत में आकल इस्लाम बाहर निकले, निगाह नबुव्वत से देख लिया था कि बच्चा अब बचेगा नहीं, इसकी वफात डेथ हो जाएगी, चूँकि आका के जोड़े उठाता था, मुबारक जूते उठाता था, आका को वजू कराता था, खिदमत करता था,
आका अलैहिस्सलाम की रहमत ने, शफकत ने, मोहब्बत ने, लुत्फ व एहसान ने गवारा नहीं किया, गैरत शफकत ने गवारा नहीं किया कि हो मेरा जोड़े उठाने वाला यहूदी बच्चा और मौत का वक्त आ जाए और यहूदी रहे और जहन्नुम जाए, या अगर छोटा बच्चा है और जहन्नुम में जाने वाला नहीं तो चलो दोजख में न सही जन्नत से मारूम रहे। और मगर हदीस के अल्फाज आगे आ रहे हैं कि इस उम्र को था कि वो यहूदी मजहब पे मरता तो जहन्नुम में जाए, हो मेरा जोड़े उठाने वाला और मरे और दोजख में जाए। आकर इस्लाम की गैरत शफकत ने, गैरत रहमत ने, गैरत मोहब्बत ने, गैरत एहसान ने गवारा नहीं किया। निगाह नबूवत से देख लिया कि इसकी मौत करीब है तो आकर इस्लाम इयादत के लिए आए और उठ के वापस नहीं गए, फरमाया मैं इसको जन्नती बना के जाऊं, जन्नत में दाखिल करके जाऊं। इसलिए आकर इस्लाम ने कलमा पढ़ा लिया। अब हदीस में लफ्ज आते हैं, फखराजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुवा यकूल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अखरजहू बी मिनन नार। आकल इस्लाम उसके घर से बाहर निकले और कदम रखते ही फरमाते गए बार बार, उस अल्लाह का शुक्र है, सारी तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने इस बच्चे को मेरे वसीले से, मेरे सबब से दोजख से निजात दे दी, दोजख से छुटकारा अता कर दी। अखरजहू बी मिनन नार, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे वसीले से, मेरे तसद्दुक से इसको दोजख से बचा लिया, उस अल्लाह का शुक्र है। तो यह आका अलैहिस्सलाम की शफकत और मोहब्बत थी, बच्चों के लिए इनायत थी। फिर इसी तरह मजीद हदीस पाक में आता है कि आका अलैहिस्सलाम हसनैन करीमैन को हर रोज दम करते थे, नजर बद से बचाने के लिए दम करते। दम करना इससे मालूम हुआ कि सुन्नत है। और यह हदीस सही है, सही बुखारी में है, किताब अहादीस अल-अंबिया में हदीस आई है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين। आका अलैहिस्सलाम इमाम हसन और सैयदना हुसैन, इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु दोनों पे दम फरमाते। यूअवज तावीज़ से है, तावीज़ फरमाते, दोनों को तावीज़ फरमाते। तावीज़ औज़ यानी आज़ा, इसी से इस्तेआज़ा है, यानी आप अकल अस्सलाम उनको शैतान और नज़र बद और बुरे असरात से महफूज करने के लिए दम फरमाते, महफूज करने के लिए दम करते। और कलिमात ये होते, औज़ु बि कलिमातिल्लाहि तामा मिन कुल्ले शैतानिन वहामा व मिन कुल्ले ऐनिन लामा। मैं अल्लाह ताला के ताम और कामिल कलिमात के ज़रिए पनाह मांगता हूँ हर उस शैतान से जो नुकसान पहुँचाने वाला, गम और हुज़्न और तकलीफ़ और अज़ियत देने वाला है, और हर उस आँख से जो लगती है और असर बद करती, नज़र बद से। और आप फरमाया करते, इन्ना अबाकुमा काना युअव्विज़ु बिहा इस्माईल व इसहाक़, कि तुम्हारे दादा यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इन्हीं जैसे कलिमात के साथ दम करते थे अपने दोनों बेटों को, इस्माईल को और इसहाक़ को अलैहिमस्सलाम। तो दम करना सुन्नत भी है, मगर फिर एक एहतमाम देखिए कि फ़िक्र औलाद का, मासूम बच्चों का फ़िक्र किया है, उनकी सेहत याबी का, सेहतमंदी का, असरात बस से उनके हिफाजत में रहने का कितना फ़िक्र है। अब एक और हदीस है जिसे हज़रत अबू मसूद अल-बदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, और यह हदीस भी सही मुस्लिम में आई है, किताबुल ईमान हदीस सही। हज़रत अबू मसूद अल-बदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, फरमाते हैं कि कुंत अद्रिबु गुलामन ली बिस्सौत फसमितु सौतन मिन खल्फी। कहते हैं मेरा एक खादिम था, गुलाम था, बच्चा था, एक बच्चा था और था भी गुलाम, मिलके यमीन में जिस तरह स्लेव्स होते थे आया, तो मैं उसको सोटी से मार रहा था, अचानक मैंने पीछे से एक आवाज़ सुनी, आवाज़ ये थी, इलम अबा मसूद, इलम अबा मसूद, इलम अबा मसूद। आवाज़ सुनी, फलम अफहम इस्सौत मिनल गदब, चूँकि मैं गुस्से में था उसको मार रहा था तो मैं समझ ना सका कि क्या कहा जा रहा है। काल फलम्मा दना मिन्नी इज़ा हुवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब करीब आए तो मैंने देखा कि वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। फ़ैज़ा हुवा यकूल इलम अबा मसूद, इलम अबा मसूद, आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे थे
अबू मसूद सुनो जान लो, अबू मसूद सुनो जान लो, सुनो ये बात सुनो और जान लो, जब आकर इस्लाम को मैंने देखा और आपकी आवाज़ सुनी तो फ़अलकई तो सौता मैंने यदी, डंडा मेरी हाथ से गिर पड़ा, सोटी जो था सोटी और डंडा या मैंने अपने हाथ से वहीं गिरा दिया, आकल इस्लाम की हैबत और अदब के बायस गिर पड़ा। और आकल इस्लाम ने फरमाया फ़कालम फ़कालम अबा मसूद अन्नल्लाह अक्दिरु अक्दरु अलैका मिनका अला हाज़ल गुलाम, अबू मसूद सुनो अल्लाह ताला इस तुम्हारे ऊपर इस बात से कहीं ज़्यादा कादिर है, ताकत रखता है जितनी ताकत और कुदरत तुम्हें इस बच्चे पर इस गुलाम पर है, जितनी कुदरत तुम्हारी इस बच्चे पर इस गुलाम पर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत और ताकत तुम पर इससे कहीं ज़्यादा है। यानी अगर तुम कुदरत रखते हुए इस बच्चे को सोटी से मार रहे हो इस वजह से कि तुम ताकतवर हो और ये तुम्हारा ममलूक है गुलाम है, तो जान लो कि अल्लाह सबसे ज़्यादा ताकतवर है, अगर उसने अजाब देना चाहा तो तुम्हें कौन छुड़ाएगा। जब आकर इस्लाम ने ये फरमाया वो कहते हैं फकुल तो ला अद्रिबु ममलूकन बादहु अबदा, खुदा की कसम आज के बाद पूरी ज़िंदगी में मैं किसी गुलाम को स्लेव को नहीं मारूंगा। और फिर दूसरी रिवायत में हदीस में आता है कि या रसूलल्लाह फकुल तो या रसूलल्लाह हुवा हुर्रुन लिवजहिल्लाह, आका एक तो ज़िंदगी भर किसी गुलाम को नहीं मारूंगा, बच्चे को नहीं मारूंगा, और दूसरा आज के बाद मैंने अल्लाह की रजा के लिए इसे आज़ाद कर दिया। आज़ाद ये अमल था सहाबाए कराम का, ये उनके मुकाम तामील था, ये इताअत और इत्तिबा का दर्जा था, ये उनके अंदर एक हिर्स था कि आका के फरमान की किस हद तक बढ़कर तामील की जाए, इताअत की जाए, आपके हुक्म की कितनी इत्तिबा की जाए। इस पर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अमा लौ लम तफअल ललाफहत कन्नार औ लमस्सत कन्नार, ए अबू मसऊद अल बदरी अगर तू आज इसको आज़ाद ना करता और मारना बंद ना करता और आज़ाद ना करता तो शायद दोज़ख की आग तुम्हें छू लेती, अपनी लपेट में ले लेती। इतनी सख्ती फरमाई कि बच्चों को मारना और ख़ास तौर पे ग़ुलाम को मारना स्लेव को, और आज चूँकि ग़ुलामी का दौर नहीं तो हमारे घरों में मुलाजिम होते हैं, हाउस होल्ड होते हैं, काम काज करने वाले बच्चे और बच्चियाँ, किसी को मारना किसी को डांटना, अनस इब्ने मालिक काम करते तो फरमाया 10 साल तक डांट नहीं पिलाई, इधर देखा मारते हुए तो फरमाया खबरदार दोज़ख के शोले तुम्हें अपनी लपेट में ले लेंगे अगर ये काम ना छोड़ा, उन्होंने आज़ाद कर दिया। ये आकल सलाम की शफकत और मोहब्बत के वजीम मज़ाहिर हैं। इसी तरह और वाक़ियात आते हैं, वो मैं पहले कोट कर चुका हूँ कि वो जो एक खातून दो बच्चियों को लाई सईद आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खिदमत में, और आप फरमाती हैं कि एक ही खजूर मेरे पास थी, मैंने उसके 2 टुकड़े करके दे दिए। ये सही बुखारी में भी हदीस है और सही मुस्लिम में भी है, मुत्तफ़क़ल है, ये हदीस मुख्तलिफ़ तुरुक से आई है हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। और मैंने आका अलैहिस्सलाम को सुनाया, आका ख़ुद भी भूखी थी मगर उसने ख़ुद कुछ नहीं खाया, दोनों बच्चियों को एक एक टुकड़ा करके दे दिया। और दूसरी रिवायत में हदीस में आता है कि उन्होंने आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जा अतनी मिस्कीना तोनों, गरीब खातून मेरे पास आई, तहमिल इब्नतैन लहा, अपनी दो बेटियों को उठाए हुए, फ़अतअमतुहा सलासा तमरातिन, तो मैंने उसको 3 खजूरें दे दी, मेरे पास 3 खजूरें थी। वही वाकया या खालबन दूसरा वाकया इसी तरह का पेश आया होगा, 3 खजूरें दे दी, फ़अअतत कुल्ला वाहिदत मिन्हुमा तमरतन, फरमाती हैं उनमें से एक एक खजूर उस औरत ने माँ ने अपनी दोनों बेटियों को दे दी, एक एक खजूर, वराफ़ात इला फ़ीहा तमरतन लिताकुलहा, और तीसरी खजूर उठा के अपने हाथ में ली और अपने मुंह के करीब ले गई, खुद खाने लगी, खुद भी फाके से थी कई दिनों से, उसके मुंह के करीब जब वो खजूर पहुंची इतने में वो बच्चियां भूखी थी बेचारी फाके में, वो अपनी खजूरें ख़त्म कर चुकी थी, उन दोनों ने अपने हाथ आगे बढ़ाए माँ से 3री खजूर लेने की, इतनी भूख में थी, अपने हाथ आगे बढ़ा लिए। तो उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं फस्तत अमतहा इब्नताहा, तो आका अलैहिस्सलाम को उन्होंने ये खबर दी और फरमाया अर्ज़ किया या रसूलल्लाह उस औरत ने अपने मुंह के करीब से वो खजूर भी हटा ली और अपनी बच्चियों को भूखा देखकर उन यतीम बच्चियों को उनको खिला दिया। फशक्कत तमरा अल्लती कानत तुरीदु अन ताकुलहा बैनहुमा फअजबनी शानहुमा, उसने उसके 2 टुकड़े कर दिए जो खुद खाना चाहती थी और एक एक टुकड़ा फिर उनमें तकसीम कर दिया, और या रसूलल्लाह वो खुद खाली पेट उसी तरह भूखी चली गई। फ़ज़करतुल्लज़ी सनअत लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ये सारा वाक़िया जब आका अलैहिस्सलाम को सुना दिया
तो आकल सलाम ने फरमाया इन अल्लाह कद औजबा लहा बिहल जन्नत औ आतकहा बिहा मिनन नार। आयशा सुन लो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस पर जन्नत वाजिब कर दी और उसे दोजख से आजाद कर दी। और फिर आका ने फरमाया मनिबतुलिया मिन हाजिल बनात बिशयन कुन्ना लहू सितना मिनन नार। जिस शख्स को इस तरह की बेटियों के इन हालात से आजमाया जाए, वो बेटियों को पाए या उनकी आजमाइश आजमाया जाए, तो वो बेटियों की इस तरह परवरिश करे तो वो बेटियां उसके लिए दोजख से ढाल बन जाएंगी, पर्दा और ढाल बन जाएंगी, दोजख से बचा लिया जाएगा। ये आकल सलाम की सुन्नत तय्यबा और सीरत मुबारक के वो मज़ाहिर हैं बच्चों के साथ। पहले औलाद के हवाले से बयान किए, फिर उमूमी बच्चों और बच्चियों के साथ बयान किए। यह आकल इस्लाम की शफकत है। चिल्ड्रंस राइट, चिल्ड्रन राइट का बयान है आकल इस्लाम। अब जो इन तमाम अहदीस से बच्चों के जो हुकूक आकर इस्लाम की अमली सुन्नत और सीरत से सामने आते हैं, बताइए इससे बढ़कर दुनिया का कोई मजहब या कोई कल्चर या कोई फिलॉसफी या कोई थॉट या कोई सिस्टम इससे बढ़कर बच्चों को, चिल्ड्रंस को राइट और क्या देगा, क्या बच्चों के हुकूक की हिफाजत करेगा इससे बढ़कर। जो आकर इस्लाम ने 1500 साल कबल कर दिए, वो रहती दुनिया तक इंसानियत जितनी भी तरक्की कर जाए, सॉफ्टनेस में, काइंडनेस में, लव में और जेनरोसिटी में, जितनी भी मॉरल वैल्यूज़ को आगे ले जाए, वो आकल इस्लाम ने जिस मुकाम पर मोरेलिटी को, अखलाकियात को और शफकत और मोहब्बत के जिस मुकाम पर पहुंचा दिया है, उसकी गर्द को भी इंसानियत नहीं पहुंच सकती। आज की गुफ्तगू यहाँ ख़त्म करते हैं। यही मौजू अब नए एस्पेक्ट के अतबार से इंशाअल्लाह अगली नशिस्त में हमारा जारी रहेगा। वमा अलैना इल्लल बला। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।